तो आज हम लोग जाएंगे गीज़र देखने के लिए, जो 10 लीटर का गीज़र है। वीगार्ड कंपनी का है। उसका दिक्कत आ रहा है कि गर्म तो हो रहा है मगर आवाज़ आ रहा है अंदर से। मतलब जैसे कि पानी गर्म करने का जो आवाज़ आता है सें सें करके, वैसा करके आवाज़ आ रहा है। और कस्टमर बहुत डरा हुआ है, बोल रहा है कि फट अगर जाए तो। इसीलिए वो मतलब कंप्लेन किया है, हम लोग को देखने के लिए बोला है। तो उसको देखेंगे, हो सकता है ये अलाइनमेंट ख़राब हो सकता है, या हो सकता है उसका अंदर में मतलब आयरन आ गया है, या कोई इलेक्ट्रिकल फॉल्ट के चलते हो सकता है। तो गीज़र जो है वो गर्म तो ज़रूर कर सही कर रहा है, मगर उससे मतलब आवाज़ आ रहा है। तो यही दिक्कत है। वीगार्ड कंपनी का 10 लीटर रिजर्वर है, मतलब ये इंस्टेंट नहीं है, रिजर्वर है। रिजर्वर इंस्टेंट में ही फ़र्क रहता है कि रिजर्वर में इंसुलेट किया रहता है, और इंस्टेंट में 3 लीटर का इंसुलेशन नहीं रहता उसके ऊपर में। तो उसी को देखेंगे आज प्रॉब्लम। तो चलिए देखते हैं क्या दिक्कत है उसको, और सर्विसिंग भी कर देंगे साथ ही साथ। तो और आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें, जैसे तमाम नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो देख रहे हैं कस्टमर के घर में आ चुके हैं, और ये वीगार्ड का जो 10 लीटर का है उसको पहले तो चालू करके देख रहे हैं। चालू करने के साथ ही साथ 1 मिनट के अंदर ही आवाज़ आने लग रहा है। और थोड़ा इसमें टेस्टर लगा कर देख रहे हैं तो इसमें थोड़ा लाइट आ रहा है, वो तो लाइट जल रहा है इसलिए समझ नहीं आ रहा है। तो मेरे ख्याल से इसका अलाइनमेंट फट चुका है। तो देखेंगे फिर भी क्या दिक्कत है। तो उसको पहले इसको खोल के उतार लेंगे, जितना भी इसका पानी है उसको निकाल लेंगे नीचे। तो ये ऊपर से ही बर्तन की धोने का बेसिन लगा हुआ है, उसी में ही ये 10 लीटर का जो मतलब रिजर्वर का जो गीज़र है उसका सारा पानी निकाल लिए हैं। यहाँ पे देख रहे हैं, निकालने के बाद यहाँ पर देख रहे हैं किचन में ही इसको रिपेयर करेंगे खड़े खड़े, क्योंकि बहुत कम्फर्ट जगह है। तो इसके लिए सबसे पहले इसको जितना भी वायरिंग वगैरह है सबको उतार ले रहे हैं। यहाँ से देख रहे हैं, वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर दिए हैं, जैसे कि इम्पोर्टेंट चीज़ ही देख सकें। और इसका जो पानी ना गिरने लगे इसलिए इसमें देख रहे हैं पानी का जो पाइप है उसको लगा दिए यू टाइप का। तो क्या है, अंदर का कोई भी पानी बदन पे गिरेगा नहीं, क्योंकि ठंडे का सीज़न है, पानी गिरने से थोड़ा ठंडा लग सकता है। तो देख रहे हैं अंदर में कुछ ज़्यादा आयरन तो था नहीं, फिर भी उसको धो दिए हैं और उसका सर्विसिंग कर देंगे। देखिए अलाइनमेंट जो है वो होल हो गया है, बहुत सारा छोटा छोटा होल हो गया है इसके अंदर में, फूटा हो गया है। तो इसका कारण शॉर्ट हो गया है अलाइनमेंट, इसीलिए पानी जो है इलेक्ट्रिक मिल जा रहा है और आवाज़ कर रहा है। तो ये शॉर्ट हो सकता है। तो इसको देख रहे हैं, चेक कर लेते हैं फिर भी। तो इसका बॉडी में लगाने के बाद जो टर्मिनल 2 है फेज न्यूट्रल जिसमें देते हैं उसमें शॉर्ट हो गया है, देख रहे हैं। और बहुत जगह पे क्या है, फूटा हो गया हुआ है, क्योंकि इसके अंदर में मतलब पानी जाके शॉर्ट कर रहा है। तो इसको ख़राब बोला जाएगा, मगर पानी गर्म करेगा मगर करंट आएगा पानी में। शॉर्ट नहीं मारा इसलिए कि सॉलिड अर्थिंग दिया हुआ है घर में। सॉलिड अर्थिंग रहने से क्या है, कस्टमर को पता नहीं चलता है कि करंट मार रहा है। किसी का थोड़ा कमज़ोर वायरिंग के चलते करंट शॉर्ट मार सकता है, किसी का अगर वायरिंग है ही नहीं तो मर ही जाएगा बिना अर्थिंग का। इसीलिए अर्थिंग बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है जो गीज़र का है। तो देख रहे हैं अलाइनमेंट का हालत क्या हाल है। ये 3000 वाट का अलाइनमेंट है, और इसके अंदर में पूरा हरा रंग का मतलब ग्रीन कलर का लेयर जम चुका है और ख़राब भी हो चुका है। अलाइनमेंट 1 साल आगे ही चेंज हुआ था बता रहे हैं। तो इसका ख़राब होने का 2 कारण है, एक पानी और दूसरा कस्टमर इसको 3 महीना ही खाली यूज़ करते हैं, बाकी इसमें जो 9 महीना है वो पानी में डूबा रहता है। तो 9 महीना पानी में रहने के कारण क्या होता है, इसका जितना भी पानी रहता है वो इसको डैमेज करते रहता है, इसी कारण ये ख़राब हो जाता है। तो इसको मतलब ठीक रखने का क्या कारण है, मतलब क्या तरीका है, इसको हमेशा पानी को यूज़ करना है। जो गीज़र का जो टंकी है उसको आपको यूज़ करना है, गर्म करके या ठंडा, स्विच दो या ना दो, मगर पानी को उसमें जमा रहने से दिक्कत आता है। तो देख रहे हैं नया अलाइनमेंट ले आए हैं, सेम वाट का है, ये भी 3000 वाट का है। तो 3000 वाट का होने के कारण ये लगभग 7 से 10 मिनट के अंदर ही 10 लीटर पानी को गर्म कर देता है। 10 मिनट एक मतलब एक हिसाब है, 3 लीटर 3 मिनट में गर्म होता है, 10 लीटर 10 मिनट में, और 25 लीटर 30 मिनट में लगभग। तो इसका अलाइनमेंट लगाने से पहले इसको अच्छे से क्लीन कर ले रहे हैं, देख रहे हैं
ये पानी ढुकाने का जो जगह है इसी पाइप से जाता है। तो इसका जो अंदर का जो वायरिंग रहता है, पाइप का जो कनेक्शन रहता है, देख सक रहे हैं यू टाइप में रहता है, एक आई टाइप में रहता है। जो यू टाइप में रहता है उसी से पानी अंदर इन जाता है, इनलेट वाल उसको बोलते हैं, और जो स्ट्रेट आता है वो आउटलेट होता है। तो इनलेट का जगह पर देखिएगा हमेशा दाहिने साइड में वो एक बना रहता है, एक वाल्व लगा रहता है, जो एनआरबी भी लगा रहता है, कभी कभी इस टाइप का भी एक स्क्रू दिया रहता है। इससे क्या होता है, सेफ्टी वाल्व बोलते हैं इसे। कोई कारण अगर प्रेशर अगर ज़्यादा हो गया तो स्प्रिंग को ठेल के निकल रहता है, कुकर की तरह, प्रेशर कुकर की तरह। तो ये देख रहे हैं जो स्ट्रेट रहता है उसी से पानी इन करता है, मतलब आउट करता है, और जो यू टाइप का रहता है छाता का हैंडल की तरह, उससे इन करता है। ये देखिए यहाँ पे एनआरबी लगा रहता है किसी में, जो पानी एनआरबी क्या होता है, नॉन रिटर्निंग वाल्व, पानी रिटर्न नहीं आने देता। तो उसी कारण क्या होता है, सेफ्टी वाल्व बहुत अच्छा काम करता है, और हीटर जो है वो ड्राई होकर फटता नहीं है और लॉन्जेविटी बढ़ जाता है। और किसी कारण पानी का जो प्रेशर रहता है वो कम रहता है, तो क्या है, एनआरबी काम नहीं कर पाता, इसीलिए एनआरबी को खोल के हटा देना पड़ता है। तो यहाँ पे एनआरबी लगा नहीं है इसलिए कि इसका सिस्टम थोड़ा अलग है। मगर जो गीज़र आता है आपका बजाज का, उसमें एनआरबी ज़रूर लगाया जाता है, क्योंकि उसका अंदर में पाइप यू टाइप का नहीं रहता है, छोटा जैसा 1 इंची 1.5 इंची का रहता है। तो अलाइनमेंट जो है वो हमेशा डूब के रहता है पानी में, इसी कारण। और टंकी में अगर पानी नहीं रहा तो भी ये फुल रहता है, क्योंकि ये डूबा रहता है हमेशा। इसका हीटर का ऊपर से ही इसका पाइप का पानी निकलता है, तो हमेशा ही डूबा रहता है। इसीलिए देख रहे हैं कितना इसमें डूबा रहता है, लगभग 5 इंची डीप में रहता है ये हीटर। तो फिटिंग कर रहे हैं यहाँ पे, फटाफट फिटिंग कर लेंगे और उसके बाद इसका वायरिंग भी कर लेंगे। वायरिंग का जो डायग्राम है और उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसको देख लेंगे। और ये तो किचन रूम में लगा हुआ था ये, मतलब गीज़र, इसीलिए क्या होता है थोड़ा सा मैला हो गया है। इसको भी अच्छे से धो देंगे, साबुन का, बर्तन का जो साबुन रहता है उसी से, और उसके बाद इसको इससे डाल देंगे, जैसे मतलब खोल लेते हैं सेम उसी तरह। देख रहे इसका बॉडी के ऊपर में इंसुलेशन किया रहता है। रिजर्वर में हमेशा इंसुलेशन दिया ही रहता है, इसलिए रहता है कि ये 8 से 10 घंटा इसमें पानी गर्म रहता है। मगर आप अगर आज गर्म कर दिए पानी, तो 8 घंटा इसके अंदर में पानी गर्म मिलेगा। थोड़ा सा कम जाता है क्वांटिटी गर्म का, मगर गर्म रहता ही है, इसीलिए इसको रिजर्वर कहते हैं। और इंस्टेंट में क्या होता है, उसमें कोई भी मतलब इंसुलेशन नहीं रहता है, इसी कारण क्या है, पानी जो होता है वो क्विक, मतलब 10 मिनट में ही ठंडा हो जाएगा फिर से, अगर यूज़ नहीं करते हैं तो। और रिजर्वर में वेट करना पड़ता है, उसमें वेट करने की ज़रूरत नहीं है। दोनों अपना जगह पे परफेक्ट है। अगर आपका बाथरूम छोटा है तो आप इंस्टेंट 3 लीटर का गीज़र लगाएं, वो 2500 से लेके 3000 तक आ जाता है, नॉर्मल ब्रांड का, बजाज वगैरह जैसे है। और आपका अगर बाथरूम बड़ा है और थोड़ा सा फैंसी में लगाना चाहते हैं तो रिजर्वर ले सकते हैं। और 10 लीटर से रिजर्वर, 6 लीटर से शुरू है रिजर्वर, 6 लीटर, 10 लीटर, 15 लीटर, 25 लीटर। उससे ज़्यादा आगे पहले चलता था, आप लगाना मतलब सही नहीं होता है, क्योंकि बाथरूम में बहुत सारा जगह ले लेता है और वेट भी हो जाता है, बहुत दीवार के ऊपर लोड पड़ता है। तो मेरे ख्याल से 3 से 6 लीटर ही सही है। तो देख रहे हैं ये इसका मतलब कनेक्शन पूरा हो चुका है सही से A to Z। अब इसका जितना भी बॉडी में स्क्रू वगैरह है उसको लगा देंगे सही से, जैसे कि मतलब पहले खोले थे। और इसको यूज़ करने हम एक इलेक्ट्रॉनिक स्क्रू ड्राइवर, जल्दी काम होता है, इससे सही होता है। ये एक वायरलेस मतलब ये है, स्क्रू ड्राइवर है। तो उसका तो वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं, उसका लिंक दिया गया है। और ये इसका जो वायरिंग है वो बहुत सिंपल वायरिंग रहता है। और इसको सिंपल वायरिंग मतलब इसलिए बोलते हैं कि जैक टू जैक बना रहता है, और कुछ बेसिक नॉलेज होना चाहिए इलेक्ट्रिकल। जैसे कि ग्रीन लाइट इसमें हीटर का दिया हुआ था, हीटर के साथ डायरेक्ट ग्रीन लाइट लग जाएगा, न्यूट्रल के साथ न्यूट्रल, फेज के साथ फेज। और एक पावर, जो पावर का सिग्नल रहता है वो कटआउट से कनेक्ट रहता है, एक मीटर से कनेक्ट रहता है। और बाकी जो फेज आता है वो पहले कटआउट में आता है, फिर थर्मोस्टेट में जाता है, फिर थर्मोस्टेट से आकर फिर हीटर में जुड़ता है। न्यूट्रल सब में एक लग जाता है, 2 लाइट का एक न्यूट्रल, एक हीटर का एक न्यूट्रल। वायरिंग बहुत इजी है, जितना भी डिवाइस हम लोग आज रिपेयर करते हैं
सबसे इजी मतलब वायरिंग आपका इसी का ही है, गीज़र का। मगर इसमें भी कोई भी मिस्टेक जैसे ना हो, न तो करंट बॉडी में आ जाएगा। इसीलिए हर बार रिपेयर करने के बाद भी इसके अंदर में टेस्टिंग लैंप से चेक कर लेते हैं कि वायरिंग सही से है कि कुछ गफलत हो गया है। इसलिए तो हो गया है, कोई मसला नहीं होता है, क्योंकि कर के आदत से हो गया है काम। यहाँ पर जो हीटर का कनेक्शन है उसको किया जा रहा है, और अर्थिंग का कनेक्शन बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसमें अर्थिंग का कनेक्शन भी दिया रहता है। ग्रीन कलर का जो वायर रहता है सबको पता ही है। ये वीगार्ड का 10 लीटर का जो गीज़र है, ये सबसे ज़्यादा ही मॉडल ही चलता है, क्योंकि इसका जो 4 साल का वारंटी रहता है टैंकी का, और 1 साल का शायद अलाइनमेंट का ही दिया जाता है। तो अभी शायद मतलब 10 साल का टैंकी का वारंटी दे रहा है कुछ कंपनी। और पहले जो गीज़र रहता था उसका टैंक रहता था कॉपर का, मगर अभी बजट के कारण कॉपर नहीं दिया जा रहा है, अभी स्टेनलेस स्टील का ही यूज़ किया जा रहा है। तो यहाँ पर वायरिंग कर ली है, वायरिंग को एक बार अच्छे से मतलब रिमाइंड कर ले रहे हैं यहाँ पे, जैसे कि कोई मसला ना आए, क्योंकि फिर करने के बाद अगर वायरिंग ख़राब हो जाए तो दिक्कत आता है। तो इसीलिए एक बार जितना भी कॉन्फिडेंस हो चेक तो ज़रूर करते हैं, क्योंकि जीना मरना का बात रहता है, शॉर्ट हो गया तो दिक्कत आएगा बहुत। और ये देख रहे हैं ऊपर से एक स्पंज टाइप का जो रहता है वो दिया जाता है, जैसे कि नीचे का हेड भी जैसे कि ना निकले। अब जैसे इसका कनेक्शन तो हो चुका है, सब देख लिए हैं, बेहतरीन। अब क्या करेंगे, इसका जितना भी स्क्रू है उसको टाइट कर लेंगे, और फिर चालू करेंगे नहीं डायरेक्ट, पहले इसमें पानी डालेंगे। पानी कैसे डालेंगे, मतलब इसमें पहले पानी फिलअप करेंगे, और जिससे गीज़र का पानी नहीं निकलता है जो नल से, और नल से पानी खोल के देख लेंगे कि रिटर्न पानी आ रहा है कि नहीं आ रहा है। पानी जब आ जाएगा तभी इसका पावर का बटन ऑन करेंगे। क्यों, पहले अगर ऑन कर देते हैं तो हीटर जो है पानी से डूबेगा नहीं, और ड्राई होके फट जाएगा, लेने का देनी पड़ जाएगा पूरा। इसीलिए देख रहे हैं इसको पहले इंस्टॉल करके पानी इसमें निकाल रहे हैं। देखिए यहाँ से पहले हवा निकल रहा है, हवा निकलने के बाद इसमें पानी देख रहे हैं आ रहा है। जब तक इसके अंदर से पानी रिटर्न नहीं आता है, गीज़र को ऑन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ऑन करने से ही इसका एलिमेंट फिर से ख़राब हो जा सकता है, या थर्मल कटआउट हो सकता है। ज़्यादातर है चांस वीक हो जाएगा, कटआउट होने के बाद भी वीक हो जाएगा उसको। तो देख रहे हैं चालू कर दिए मशीन, मतलब गीज़र को चालू कर चुके हैं। तो देख रहे हैं मशीन गीज़र जो है हम लोग रिपेयर कर दिए हैं, परफेक्ट हीटिंग भी आ रहा है, सही है। तो कैसा लगा वीडियो हम लोग का ज़रूर बताएं, और कमेंट कीजिए, और अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम टेक्निकल सर्विस का हम लोग जो है एसी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन, माइक्रोवेव, गीज़र, आरओ सभी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ का वीडियो लाते रहते हैं, और हम लोग रिपेयर करते हैं। एक हिसाब से अभी ठंडे के सीज़न चल रहा है, मगर फिर भी हम लोग के पास बहुत सारा काम रहता है, इसलिए कि हम लोग खाली एसी का, फ्रिज का काम नहीं करते हैं, ऑल ओवर हर चीज़ का काम करते हैं हम लोग। इसीलिए आप लोग अगर कोई भी मसला या कोई भी दिक्कत परेशानी आता है तो हम लोग से कांटेक्ट कर सकते हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन के लिए भी अगर आप लोग का साइड में अगर कोई टेक्नीशियन है या नहीं है तो हम लोग प्रोवाइड कर देंगे, तो आप लोग अगर मतलब कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।